मेरे पास एक बहुत ही पुराना कंट्रोलर है, इसमें दिक्कत है मोटर को कनेक्शन करने के बाद हमारा मोटर बहुत ही जाम हो जाता है, हाथों से घुमाने से नहीं घूमता है। इसका पहले हम इस कंट्रोलर को टेस्ट करेंगे। मीटर को बाजर पॉइंट में सेट कर लिया हूँ, उसके बाद इस बार में हमारा बीप का साउंड होने लगा, इसका मतलब हमारा कंट्रोलर का मॉसफेट शॉर्टिंग है। देख सकते हो सारे मॉसफेट एकदम से जल चुका है, इसको हम रिप्लेस करेंगे। देख सकते हो हम सारे मॉसफेट को निकाल लिया हूँ, इसको किस तरह से निकाला हूँ वो भी चीज़ आप लोगों को सामने दूसरा वीडियो में दिखाएंगे। देख सकते हो हम सारे मॉसफेट को निकाल लिया हूँ। उसके बाद जो एसएमडी पैकेज का रेजिस्टेंस टेंडिस्टर है वो भी ख़राब है, हम उसको भी रिप्लेस कर लिया हूँ। उसके बाद हम इसको जो मॉसफेट लगा रहे थे ना उसको भी रिप्लेस करके आप लोगों के सामने चालू करके दिखाएंगे। जो हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों सब्सक्राइब कर ले। देख सकते हो हम सारे मॉसफेट को लगा लिया हूँ। उसके बाद इसको पिकअप देने से हमें बहुत अच्छे से घूमने लगा है। हमारा इस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए दोस्तों।